समय पे लिफ्टिंग ना होने का नुकसान क्या क्या होता है दोस्तों, इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों, यदि आपका मुर्गा 35 डेज क्रॉस कर गया है और आपको लग रहा है कि अब हमारे मुर्गे में वज़न कम आ रहा है, बीट फीट ज़्यादा खा रहा है, बीट पतली हो रहा है, साउंड आना शुरू हो गया है, तो दोस्तों उस टाइम पे कोई भी दवा करने की ज़रूरत नहीं है। सीधा आपको एक ही काम करना है कि मुर्गे को जितना जल्दी हो सके लिफ्टिंग करवा दें। अगर आपका मुर्गा समय से लिफ्टिंग हो जाता है दोस्तों, तो ये सारी प्रॉब्लम से बच जाओगे और आपकी बुक जो है बनी की बनी रह जाएगी। एफसीआर अच्छा रहेगा, सब कुछ सही रहेगा। अगर 2